गाइस, स्वागत है आप सबका। मेरा नाम है मनी और आप देख रहे हैं एक्सप्लोर विथ मनी। आज का हमारा टॉपिक है कि इंजन से सुबह सुबह जो आवाज़ आते हैं उस आवाज़ को हम कैसे कम कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको 6 वजह बताने वाला हूं जिससे आपके इंजन में आवाज़ आ सकता है। वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपको इसका सॉल्यूशन ज़रूर मिल जाएगा। सबसे पहले तो टाइमिंग चेन का टेंशनर कि टाइमिंग चेन का टेंशनर जिसका फ़ोटो अभी ऊपर आ रहा है उसमें आपका प्ले आ जाता है, तो जिसका वजह से आपका आवाज़ आने लग जाता है इंजन से। इसके बाद आता है टाइमिंग चेन खुद की। टाइमिंग चेन में आपका प्ले आ जाता है, टाइमिंग चेन में भी प्ले आने की वजह से आपका इंजन में आवाज़ आना शुरू हो जाता है। इसके बाद फिर हमारा आता है वॉल्व का रॉकर, जो कि आप अभी आगे देखिएगा कि वॉल्व का रॉकर 30 से 40 हज़ार किलोमीटर चलने के बाद इसका बेयरिंग रहता है। ये जो दो आप देख रहे हैं, एक आगे रहता है एक पीछे लगता है, मतलब एक स्टार्टिंग में एक लास्ट में, दोनों में आपका प्ले आ जाता है। इसके बाद आता है हमारा कैम शाफ्ट। उसमें जो गरारी रहता है उस पे अगर आपका कोई निशान रहे तो फिर आप समझिए कि उसमें प्रॉब्लम है, नहीं तो वो ऐसे चलते चलते ऑटोमेटिकली रेड होना उसके लिए मतलब नॉर्मल चीज़ है कि मतलब अगर सिर्फ रेड है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर उसमें आपका दाग आ चुका है तो आप अगर उसको उंगली से छू के फील कर पा रहे हैं तो उसका वजह से भी आपका इंजन में आवाज़ आ सकता है। इसके बाद आता है हमारा कैम्प का बेयरिंग। इसमें बेयरिंग लगता है, इसमें भी 2 बेयरिंग लगता है, एक स्टार्टिंग में और एक एंडिंग में, और किसी किसी बाइक में हेड के अंदर, मतलब जिस टाइप की आपकी बाइक होगी उस टाइप का हो सकता है उसमें उस टाइप का लगे। इसके बाद हम आते हैं हमारे लास्ट वाले पे कि लास्ट किस वजह से हो सकता है। वो क्या हो सकता है कि आपका डीकम्प्रेसर जो होता है हमारी गाड़ी का, उसके पिन के वजह से, कि डीकम्प्रेसर का पिन अगर आपका लूज़ हो जाता है तो उसमें भी आवाज़ ज़्यादातर आने लग जाता है गाड़ी से, टिक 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 टिक। वो चलते समय भी फिर आने लग जाएगा। सिर्फ सुबह सुबह स्टार्टिंग समय अगर आए तो ज़्यादातर चीज़ों को आप गौर कर सकते हैं, और अगर आपका एनी टाइम आए तो डीकम्प्रेसर पिन को चेक करा लीजिए। और बाकी सबसे अगर हाई रेविंग करते हैं तब आपको पता चलेगा, नॉर्मल चलिएगा तो ऐसा पता नहीं चलेगा। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और लास्ट में आपको मैं बताना चाहूँगा कि आप बच कैसे सकते हैं। अगर आप अपनी गाड़ी को रोज़ सुबह 5 मिनट के लिए कोल्ड स्टार्ट करें तो अपने इंजन को बचा सकते हैं।